नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कफ के बारे में। कफ कितने प्रकार के होते हैं और कौन सा कफ आने पे आप सभी को कौन सा सिरप देना है। यदि आप प्रैक्टिशनर है तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट वीडियो होने वाली है। और नॉर्मल अगर पीपल है, आप सभी को खांसी आ रही है और किस खांसी में आपको कौन सा सिरप लेना है, इस वीडियो में आपको यह सब पूरी जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को यार देखते रहना, चाहे आप प्रैक्टिशनर हैं या फिर आप सिर्फ जानकारी के लिए देखना चाहते हैं कि कौन से कफ में कौन सा सिरप लेना है। तो वीडियो के अंत तक बने रहना, आपको वीडियो में समझ में आ जाएगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे डोज भी कितने होने वाली है, कौन सा सिरप का डोज कितना देना है, तो सब कुछ इस वीडियो में पूरी जानकारी आपको मिलेगी। तो सबसे पहले बात करते हैं यार खांसी की। देखिए खांसी जो है दो प्रकार की होती है, या तो आपको ड्राई कफ आएगा या फिर वेट आएगा। जो ड्राई कफ होगा उसमें आपको जब भी आप खांसेंगे तो उसमें बलगम नहीं आएगा, और जब भी वेट कफ होता है तो खांसेंगे तो आपको सीने में थोड़ा सा भारीपन लगेगा, और जब भी खांसेंगे तो उसके साथ बलगम निकलेगा। और बलगम देखिए कई कलर का हो सकता है, या तो वाइट भी हो सकता है, ग्रीन भी हो सकता है, येलो भी हो सकता है, ब्राउन। और ये सभी जो होते हैं वो इन्फेक्शन को दर्शाते हैं कि जिस प्रकार से आपको इन्फेक्शन होगा उसी प्रकार से उस कलर का बलगम निकलता है खांसी में। तो सर्वप्रथम बात करते हैं, यदि आपको ड्राई कफ आ रहा है तो ड्राई कफ क्यों होता है। तो यह अक्सर होता है यार ड्राई कफ वायरल इन्फेक्शन के कारण, या आप सभी जैसे सर्दी का मौसम आ गया है उसमें ठंडा पानी पी लीजिए या फिर कोल्ड ड्रिंक पी लीजिए, या फिर ज़्यादा कपड़े नहीं पहनिए, तब भी ड्राई कफ आने लगता है। तो इसमें ड्राई कफ में देखिए ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं रहती है। इसमें आपको बस एक सिरप पीना रहता है, डेक्स्ट्रोमेथार्फान, या पीजिए। अगर यदि आप एडल्ट हैं तो उसमें 10 ml सुबह, 10 ml दोपहर, 10 ml रात में पीना है, और आपकी खांसी एकदम आसानी से सही हो जाएगी। ड्राई कफ में इतनी चिंता की बात नहीं रहती है। यदि आपको खांसी के साथ साथ बलगम भी आ रहा है तो उसमें थोड़ा सा यार चिंता की बात होती है, और उसका सही कॉम्बिनेशन आप सभी को लेना रहता है, तभी सही होता है। बाकी ड्राई कफ तो नॉर्मली सही हो जाती है। अगर बात वेट कफ की करें तो इसमें हम सभी को चेस्ट में कंजेशन रहता है, ऐसा लगता है भारीपन लग रहा है, या फिर जब भी हम खांसते तो उसमें बलगम निकलता है। ग्रीन कलर का, वाइट कलर का या फिर ब्राउन कलर का बलगम आ सकता है। और थर्ड रीज़न यह होता है, जो हमारी ब्रोंकाइल ट्यूब होती है या तो उनमें इन्फेक्शन हो जाता है या फिर उसमें बलगम भर जाता है, तो इस वजह से हमें सीने में भारीपन रहता है, और इसको ब्रोंकाइल ट्यूब बोलते हैं, जिसमें स्वेलिंग आ जाती है, बलगम भर जाता है, और इस पूरे प्रोसेस को ब्रोंकाइटिस कहते हैं। तो इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। अगर इसका सही ढंग से ट्रीटमेंट ना किया जाए तो आगे जाके यह बहुत ही क्रोनिक डिजीज़ बन जाती है। तो इसलिए इसका ट्रीटमेंट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए जब भी हमें बलगम वाली खांसी आती है तो उसमें एक्सपेक्टोरेंट सिरप को दिया जाता है, जो कि बलगम को पतला करते हैं और निकालते हैं। और जब भी हमें ड्राई कफ आता है तो उसमें सप्रेसेंट को दिया जाता है, जो खांसी को दबाती है। अगर एक्सपेक्टोरेंट सिरप की बात किया जाए तो उसमें एम्प्रोक्साल आता है, लिवोसाल्बुटामॉल आता है, गोवाफेंसिन आता है। आप अगर यार दोनों सिरप की बात किया जाए, चाहे आप सभी एम्प्रोक्साल या फिर ब्रोमैक्सिन और लिवोसाल्बुटामॉल या गोवाफेंसिन का कॉम्बिनेशन पी रहे हैं, तो अगर एडल्ट की बात करें तो इसमें भी 10 ml सुबह दोपहर शाम दिया जाता है, और 6 से 12 साल या 13 साल के बच्चे को 5 ml दिया जाता है सुबह दोपहर शाम। 3 टाइम डोज होती है। अगर 6 साल से कम के बच्चों की बात करें तो उसमें आप 2.5 ml से लेकर 5 ml तक दे सकते हैं, अकॉर्डिंग टू एज और वेट। तो आप अपने हिसाब से दे सकते हैं, इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। और अगर वेट कफ के सिरप की बात करें तो उसमें भी आप एडल्ट में 10 ml सुबह दोपहर शाम दे सकते हैं, और 6 से 12 साल की अगर बात करें तो वहाँ 5 ml सुबह दोपहर शाम देना रहता है। और वहीं अगर चिल्ड्रन की बात किया जाए तो उसमें भी 2.5 ml से लेकर 5 ml आप अकॉर्डिंग टू वेट और एज के हिसाब से दे सकते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाली है खांसी के सिरप में। तो वीडियो यार अगर आप सभी को सही लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना, और ऐसे ही ज़बरदस्त वीडियो देखने के लिए।